ग्रीन कलर का होता है। मैंग्रोव का जो रूट्स है ना, उससे बहुत सारे मेडिसिन भी बनते हैं। और मैंग्रोव का जो मैंने बताया आपको, रेड मैंग्रोव, रेड मैंग्रोव बोला है ना मैंने आपको, उसका रूट रेडिश कलर का होता है। देखिए रेडिश कलर है ना ये, और उसका प्रॉप रूट देखिए यहाँ पे स्टेज जैसा, मतलब पूरा हाइट होगी रूट, देन आपका ट्री स्टार्ट हो जाता है। बहुत तेज हवा है और मतलब ये मोड कायाकिंग मोड बहुत छोटा है, तो मुझे बहुत डर लग रहा है। पैरासेलिंग करते वक्त में इतना डर नहीं लगा, पता नहीं मैं बहुत घबराहट हो रहे हैं। हवा में बहुत है, बारिश भी थोड़ा थोड़ा हुआ था, रुक गया। And please ignore my this one. Welcome to my vlog. You guys enjoying? Thailand enjoying? Yeah, very much. So much fun. This is our guide. ऑलरेडी सनराइज हो रहा है, लेकिन अब आराम लगा। The water is so clear. नीचे का जो कोरल्स है, ये शायद नेट कोरल्स है, पता नहीं, और ये सब दिख रहा है। यहाँ से इतने लोग मतलब कायाकिंग करते हैं, फिर भी इतना क्लियर वाटर, माय गॉड। नीचे का जो कोरल्स ब्राउन है, नहीं है इसलिए ब्राउन हो रहा है। नेवर सीन सच क्लियर वाटर। एंड बहुत सारे लोग हैं। फिर उसके बाद वो गया, तो वहाँ पे जाने के बाद पीछे घूम के देखा भागने के लिए, तो उसका कायाक बोट दूसरा वाला जो सेंटिनल से लेके चले गया और उनको एरो से मार दिया वहीं पे। वो जो बोट डाले थे वो दूर से देख उनको वहीं पे दफना दिया। बना रहे उसके अकॉर्डिंग जो भी बना रहे। जितना दूर है दूर है एनर्जी वेस्ट तुम मिडिल में दिया ये लग गया आपके साथ दो मिनट सनराइज। हम 1 आवर से चला रहे हैं एंड द व्यू इज सो नाइस नाउ। और हमने बायोलुमिनेसेंस भी देखा था, थोड़ा सा, उतना ज़्यादा नहीं था लेकिन था। तो जब हमने शुरू किया था तब से देखा था, लेकिन वो वीडियो में कैप्चर होता नहीं है क्योंकि डार्क में देखना पड़ता है। और पता नहीं, तब मैं डर में रही थी तो मैंने कैप्चर करना ट्राई भी नहीं किया मोबाइल में। अभी चलाते बहुत टाइम हो गया और यू नो लाइक बहुत सारे लोग हैं, गाइड भी है एंड लाइन भी आ गए, तो पता नहीं थोड़ा कम हो गया मेरा डर। आई मीन 1 आवर इज नॉट लेस, 1 आवर से कम है, इतना देर से चला रहे हैं। बहुत सारा बोट से आसपास में, तो हम लोगों का स्टॉप आने वाला है फाइनली। लेकिन यहाँ बहुत मज़ा आया, इट वॉज वर्थ इट। सनराइज भी बहुत अच्छे से दिखा, क्लाउडी था थोड़ा लेकिन फिर भी अच्छा था, एक्सपीरियंस बहुत अच्छा लगा। हमने यहाँ से रात को शुरू किया था, समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि पूरा अंधेरा था सब। फॉल है ना, नो वेट। और यहाँ भी मैंग्रोव है, हम लोगों ने मैंग्रोव पास से उस तरफ देखा था। तो हम लोगों ने नाइट कायाकिंग की और 3:30 बजे ही होटल से निकले और 4 बजे से शुरू हो गया।
हम लोगों ने बायोलुमिनेसेंस भी देखा थोड़ा, लेकिन वो कैप्चर नहीं कर पाई। एंड आप लोग भी अगर नहीं किया अभी तक तो कायाकिंग ज़रूर कीजिए, अच्छा है।